रात के अंधेरे में सबसे मजेदार चीज क्या है बताता हूं। कभी सोचा है उन डरावनी आवाजों के बारे में? चलो पता लगाते हैं। जरा सोचो, रात शांत है, सब सो रहे हैं और अचानक तुमको अजीब सी फुसफुसाहट सुनाई देती है। डर लगता है ना? ये फुसफुसाहट बहुतों को परेशान करती है, लोगों को क्यूरियस बनाती है और थोड़ा डर भी लगता है। ये क्या हो सकता है? कुछ कहते हैं ये बस हवा है, तो कुछ मानते हैं कि ये कुछ और है, रहस्यमय। शायद ये पुरानी कहानियों की गूंज है या फिर कुछ भूतिया। अगली बार जब तुम ये डरावनी आवाजें सुनो तो एक पल रुक कर ध्यान से सुनना। कौन जाने तुम शांत रात में अजीब फुसफुसाहट के रहस्य का पता लगा लो। क्यूरियस रहो और रहस्य को जिंदा रखो।